نیوز کے ساتھ میں ہوں منیر۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی مدہ نذیر، جو کہ پنجاب کی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات ہیں، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو آئیے ان سے کرتے ہیں بات۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ندہ صاحبہ، سب سے پہلے تو ہیپی نیو ایئر۔ بہت شکریہ، آپ کو بھی ہیپی نیو ایئر۔ تھینک یو۔ اچھا ندہ صاحبہ، یہ بتائیں کہ سیاست میں آپ کب سے مطلب ہے موجود ہیں؟ سیاست میں تقریباً ہمارا بچپن سے ہی اور فیملی کی طرف سے چلتا آ رہا ہے کہ ہم لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہماری وابستگی ہے، اور چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ میرے خاندان سے ہمارا چلتا آ رہا ہے، تو میں بھی بس بچپن سے ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کام کرتی آ رہی ہوں، اور آپ سوچ لیں میری جتنی ایج ہوگی اسی کے لیے مطابق میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ میری وابستگی ہے، اور میں اسٹیل جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی ورک کر رہی ہوں۔ تو آپ کے جو فادر ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی سے تھے، یا مطلب آپ شوقیہ طور پہ مطلب پیپلز پارٹی میں آ گئی؟ نہیں، شوقیہ طور پہ تو نہیں کہہ سکتے، پاکستان پیپلز پارٹی میرا خاندان جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہی بلونگ کرتا ہے۔ میرے والد چونکہ وہ سامنے تو نہیں آئے، لیکن جو ہے نا ایک ووٹر سپورٹر جیسے ہوتے ہیں، ویسے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی ہمارے میرے دادا، میرے والد، میرے جتنے بڑے تایا ابو ہو گئے، جتنے بھی ہیں ہمارے خاندان، شروع سے ہی ہم لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ چلتے آ رہے ہیں۔ اچھا، آپ اقلیتی، مطلب آپ کے پاس سیٹ ہے ڈپٹی سیکرٹری مرکزی پنجاب سے، تو مطلب یہ بتائیں کہ اسلام آباد، پنجاب تو بہت بڑا ہے نا؟ جی جی۔ تو سب سے پہلے یہ بتائیں کہ اسلام آباد میں جو اقلیت کے جو مسائل ہیں، مطلب کچی بستیوں میں پانی نہیں ہے، مینورٹیز کا برا حال ہے، ویسے تو مسائل تو پورے پاکستان میں، بالکل ٹھیک ہے جی، مسائل تو پورے پاکستان میں ہیں، لیکن آپ ان کو حل نہیں کر سکتے، لیکن یہ کہ مینورٹی کے چند مسائل ہیں جو مطلب ان مسائلوں میں مطلب موجود ہیں، تو حکومت کی تو نظر ہی نہیں آتی، مطلب تو اقلیت کے جو مسائل آپ ان کو کیسے مطلب سندھ تک پہنچائیں گی؟ اسلام آباد میں مرکز میں تو سندھ تک پہنچانے کی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ میں، چونکہ آپ نے ابھی بتا دیا کہ میں مائنورٹیز سے بلانگ کرتی ہوں، اور اس کے علاوہ میں کچی آبادی میں بھی رہتی ہوں، اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں کہ آپ کچی آبادی کے مسائل کی بات کر رہے ہیں، انفارچونیٹلی ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جو نمائندے آگے آتے ہیں وہ اپنے مسائل کو اس طریقے سے بریف نہیں کرتے، جو اس طریقے سے وہ آواز نہیں اسمبلی میں اٹھاتے جس طرح ان کو اٹھانی چاہیے۔ آگے جب وہ جاتے ہیں، اپنی قیادت کے آگے جاتے ہیں، تو جا کے ساری یس کی رپورٹ کرتے ہیں، چونکہ وہ ہم لوگوں پہ مسلط کیے جاتے ہیں، وہ ہمارے بیچ میں رہنے والے لوگ نہیں ہوتے، ان کو ہم لوگوں پہ مسلط کیا جاتا ہے، وہ باہر سے اٹھ کے آتے ہیں، ان کو جو کچی آبادیوں میں لوگ ہیں ان کے مسائل کا پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پہ ہم لوگ کون سے مسائل کو فیس کر رہے ہیں۔ تو میں نہ صرف اپنی پارٹی سے میری یہ درخواست ہے، بلکہ میں تمام ان پارٹیز سے بھی میری آپ کے وسادت سے ایک اپیل ہے کہ خدارا آپ ان نمائندگان کو آگے لے کر آئیں کہ جو پبلک کے بیچ میں رہنے والے ہوں، جن کو وہاں کے لوگوں کے مسائل پتہ ہوں، وہ اپنے مسائل کو آگے جا کے دیکھیں۔ یہ ہمارے اسمبلیوں میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ ہماری نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، تو اگر اس بندے کو بٹھا دیا جائے گا جسے مسائل کا پتہ نہیں ہوگا، تو وہ ظاہری بات ہے آگے یس کی رپورٹ کرے گا، وہ اپنے پبلک کی آواز کو نہیں اٹھائے گا۔ نہیں، ہر پارٹی کے اندر دیکھیں، مینورٹیز کے 10 ایم این اے ہیں، اسی طرح آپ اسمبلی میں جائیں تو وہاں پہ بھی نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں، مطلب جو مطلب مینورٹیز کو پریزنٹ کر رہے ہیں۔ تو اب جو ایک ایم این اے ہے جس کا تعلق سندھ سے ہے، اس کو اسلام آباد کی کچی بستی سے کیا تعلق ہے تو مینورٹی کا بندہ، بالکل، لیکن وہ تو سندھ کا ذمہ دار ہے نا، ہے ایم این اے یا صوبائی سے اس کا تعلق ہے، لیکن پارٹی نے اس کو ذمہ داری دی ہے کہ آپ مینورٹی کو پریزنٹ کرو، مینورٹی کے مسائل لے کے ہیں۔ آپ جب ایم این اے کے پاس جاتے ہیں تو اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے، سندھ میں کیا ہو رہا ہے۔ اچھا بھائی، جیسے کہ آپ سے پہلے ہی میں بات کر چکی ہوں کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں سندھ سے اٹھا دیا جاتا ہے، کوئی بندہ لا کے ہمارے سروں پہ بٹھایا جاتا ہے، بلوچستان سے اٹھا لیا، فلانی جگہ سے اٹھا لیا۔ میں یہاں سے، یہاں پہ میں جو ہے شہباز بھٹی کو نہیں بھولوں گی۔ شہباز بھٹی صاحب جب آئے تو انہوں نے بہت سے کام کروائے، 5% کوٹا ہمارا منظور کروایا، اور بھی بہت سے ایشوز تھے جو انہوں نے مطلب مائنورٹیز کے لیے کام کیا۔ اور اس کے ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ پاکستان، ہم لوگ، میں کیوں، چونکہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوں، تو میں پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ کریڈٹ دیتی ہوں
जब मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब, भुट्टो की हमारी आई थी इक्तदार आया, तो उसमें हमारी 7 आबादियों को रेगुलराइज करवाया गया। और उसके अलावा हमारी कुछ ऐसी आबादियां हैं जो जहाँ पे बिजली का हम लोगों ने वो बिजली के मीटर लोगों को लगवा के दिए। फिर उसके अलावा सुई गैस की सहूलत दी गई और सिवरेज का जो है उसके निज़ाम को बेहतर किया। उसके साथ साथ डिस्पेंसरी जो है, देखिए बहुत ज़रूरी होता है कि आपकी हेल्थ जो है वो फर्स्ट ऑफ ऑल होनी चाहिए। आपकी हेल्थ है तो सब कुछ है। और डिस्पेंसरी का इजरा किया, और ये भी क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है। उसके अलावा जो हमारे गरीब गुरबा लोग थे उनके लिए आप देखिए कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो स्टार्ट किया गया उसमें हमारे लोगों को अकोमोडेट किया गया, क्योंकि इनका राइट भी था। उनको भी हमारी काफ़ी कच्ची आबादियों से ज़्यादा लोगों को जो है ना इसमें अकोमोडेट किया गया नहीं, था। वो तो बीबी के वक्तों में तो हो गया, हाँ जी बीबी के वक्तों में तो जो हुआ तो वो तो अभी भी है। लेकिन अभी आप मतलब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपको टिकट भी दिया पंजाब असेंबली के लिए, जी, आपने जारी बात है विज़िट भी किए होंगे पंजाब में, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है जी। मरकज़ में जो पाकिस्तान इस्लामाबाद पाकिस्तान का एक वफाक का मतलब एक ख़ास शहर है, जी, वहाँ पर ये मसाइल हैं। तो अगर आप पंजाब में जाएं किसी देहातों में जाएं वहाँ पे तो लोगों की रसाई नहीं, वो कैसे आप तक रसाई करेंगे और कैसे आपको अपने मसाइल बताएंगे, और जबकि पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी नहीं है। तो मतलब आप कैसे आवाम को मुतमईन करेंगे अपने मतलब उनके जो मसाइल हैं को मिनोरिटीज़ के, तो जी, उनको आप कैसे मतलब किस कहाँ से हल करवाएंगे? कहाँ से हल करवाएंगे? देखिए हम लोग वक्तन फवक्तन हर इसमें ज़िले में जा रहे हैं। हमारा क्योंकि मैं पंजाब से हूँ तो आपने पंजाब की ही बात की है, तो पंजाब में हम लोग मुख्तलिफ़ शहरों में जा रहे हैं और वहाँ पे विजिट भी कर रहे हैं, अपने छोटी छोटी कॉर्नर मीटिंग्स कर रहे हैं। देखिए जब तक हम गवर्नमेंट में नहीं आएंगे हम उस तरीके से काम नहीं कर सकते। और लोगों से हम लोग कह रहे हैं कि अगर आपने अपने मसाइल को हल करवाना है 2008 में तो तो गवर्नमेंट पाकिस्तान में थे पीपल्स ना, पार्टी को आगे लेकर आना। 2008 में आप गवर्नमेंट में थे ना, लोग तो उसी 2008 का तो बिगड़ा हुआ अभी 2008 की मैं बात करी, 2008 में बहुत से काम भी तो हुए हैं। लोग तो नहीं मानते। लोग क्यों नहीं मानते? लोग तो आप यही कह रहे हैं कि जरदारी साहब ने 2008 में हुकूमत की और मतलब उन्होंने खाया पिया सब कुछ किया, यस किया, आवाम को तो कुछ दिया ही नहीं, और आज आज ही भी मुतफ नफर हुए हैं इसी 2008 की हुकूमत से। मतलब लोग मतलब कितने पीपल्स पार्टी के जियाले भी नाराज़ हैं, कारकुन नाराज़ हैं, 2008 से नाराज़ हैं। नहीं, ऐसी बात तो नहीं है कि जियाले राज, जो जियाला है वो नाराज़ नहीं होता और जियाले कभी भी पार्टी को छोड़ के नहीं जाते। आप देखें तो कि फिर हमारे पंजाब में मैं आपको ब्रीफ कर रही हूँ कि देखें हमारे लीडरान जो है ना, जो खाने पीने वाले होते हैं, जो फसली बटेरे होते हैं जिनको मैं हम लोग अपनी ज़ुबान में फसली बटेरे कहते हैं, वो हवा का रुख देखते हैं कि हवा का रुख किस साइड पे जा रहा है। तो वो मतलब पार्टियां चेंज करती हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जियाला जो है ना वो नाराज़ होकर घर तो बैठ सकता है लेकिन अपनी पार्टी चेंज नहीं नहीं, कर सकता। जियाला देखें जियाला नाराज़ ज़रूर है, लेकिन एक है पंजाब के अंदर 2008 के बाद पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी का क्या हाल है आप देख लें, चाहे आप जनूबी पंजाब में चले जाएं आप या मशरक वाली साइड पे आ जाएं, पीपल्स पार्टी यूसुफ रजा गिलानी को देख लें, उन्होंने जलसे किए सब कुछ, सीटें कोई नहीं आई। देखिए मैं अब आपको क्या कहूँ कि हम लोगों ने ये मेरे चेयरमैन भी यही बात कह रहे हैं कि इस इलेक्शन में धांधली हुई है, इस्टेब्लिशमेंट ने हमारे साथ धोखा किया। जब हमारी रिकाउंटिंग की गई तो देखिए हम कितनी सीटों से जीते धांधली हैं। देखें, देखिए मैं धांधली आपको सिर्फ स्टैब्लिशमेंट ने नहीं की, वर्कर ने भी की है। अगर वर्कर इस्तेकाम होता, बैंक वोट होता, तो हुकूमत या स्टैब्लिशमेंट जो मर्जी कर ले, लेकिन वर्कर को तो कायम रहना लेकिन चाहिए लेकिन पार्टी में। मेरे ख्याल से आप पंजाब में तो देखिए सीटें ही निकली नहीं आपने, नहीं आप मेरे ना ख्याल से पंजाब तो कौमी ये में है ना कि सूबाई में। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन मैं आपको ये अर्ज़ कर रही हूँ कि आप देखेंगे ये जो पीपीटी आई की हवा थी ना वो अब ख़त्म हो चुकी है। लोग कुछ चेंज मांगना चाह रहे थे कि मतलब ये नस्ल दर नस्ल चलती आ रही है तो इसको हम लोग किसी नए बंदे को जो है ना मौका देना चाहिए। और मेरे ख्याल से कि ये बहुत अच्छा आवाम ने फैसला किया कि नए बंदे को भी आजमा लिया गया। और आप देखें कि कैसे हम लोगों पे पूरी आवाम पे कैसे ये महंगाई का जो है ना मुसलसल महंगाई बढ़ती जा रही है। जॉब्स का वादा किया गया था कि नौकरियां दी जाएंगी, नौकरियों के वादे से भी वो मुकर गए। और उसके अलावा इन्होंने कहा कि लोगों को घर दिए जाएंगे, बल्कि मेरे ख्याल से जिन लोगों के पास घर थे उनसे घर भी छीने जा रहे हैं। नेता साहब आप महंगाई की बात कर रही हैं, तेल की बात कर रही हैं, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में 2008 में भी तो तेल महंगा हुआ था।
नहीं आप ये देखें ना कि आर्मी मंडी के हिसाब से देखा जाए तो उतराव चढ़ाव होता रहता है, और उसके साथ साथ ये भी आप देखें कि अगर आप तेल को छोड़ें, आप बाकी अशिया को देखें कि उस टाइम क्या रेट थे और आज उनसे डबल ट्रिपल जो है ना वो रेट चल रहे हैं, तो ये तो फिर ऊपर नीचे तो होता रहता है। नहीं, ट्रिपल तो डबल ट्रिपल रेट तो ज़रूर चलते हैं, जी लेकिन महंगाई को कंट्रोल करना या वफाक का काम है या मतलब डिस्ट्रिक्ट लोकल गवर्नमेंट का। बहरहाल, मतलब आप देखें कि उस टाइम से अब देखें तो अब महंगाई बहुत ज़्यादा है और उस टाइम के रेट फिर भी बहुत मुनासिब थे। और उसके साथ साथ आप ये देखें कि जब हमें गवर्नमेंट मिली 2008 में, उस टाइम बीबी शहीद नहीं थी, उस टाइम जनाब आसिफ शहीद अली थी बीबी नहीं, वो मौजूद नहीं थी। मैं नहीं, कह रही साथ में हूँ, शहीद हो गई थी नहीं वो। नहीं मेरी बात सुने, मैं कह रही हूँ कि जब हमें गवर्नमेंट मिली उस टाइम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के पास गवर्नमेंट थी ना, सदर थे ना। सदर थे, और वो गवर्नमेंट उनके पास थी, तो उस टाइम हम लोगों को दहशतगर्दी का भी बहुत सामना करना पड़ा। उस टाइम आप ये भी कह सकते हैं कि दहशतगर्दी अरूज पे थी और हमने उसको किस तरीके से फेस किया, आप उन चीज़ों को भी तो ना इग्नोर वो करें। तो पाक आर्मी ने फेस किया, आपने क्या फेस किया? गवर्नमेंट किसके थी? गवर्नमेंट जरूर आपकी गवर्नमेंट थी, तो लेकिन पीपल्स एक मतलब पार्टी की एक थी जंग ना। के खिलाफ लड़ना, तो मुशर्रफ में देख लें, मुशर्रफ दौर में देख लें, पाकिस्तान आर्मी जंग लड़ रही थी, मतलब वफाक हुकूमत तो नहीं, मतलब देखिए उसका मेरी जंग के बात साथ। सुनिए, टोटली इन्वॉल्व होती है गवर्नमेंट जब भी होती है। अगर आज आप कहें कि आप ये हिसाब तो ना करें कि अब देखें इनको जनरल बाजवा साहब को इन्होंने कर दिया, मजीद इनको टाइम दिया, तो आप क्या समझते हैं कि अभी गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट एक है? नहीं, 2013 में देखें जब नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो जनरल रईस शरीफ साहब आए, जंग मतलब दहशतगर्दी ख़त्म करने में तो रईस शरीफ साहब ने मतलब फोर्स किया ना दहशतगर्दों का, नवाज शरीफ ने तो सिर्फ मतलब एक अच्छा, कानून पास आप किया। मतलब कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इसमें कोई क्रेडिट नहीं था, उस टाइम की गवर्नमेंट का कोई क्रेडिट नहीं था कि दहशतगर्दी को ख़त्म करना। आप देखिए कि हमारे जितने भी जलसे होते थे, हमें बल्कि बाकायदा तौर पे मना कर दिया गया कि आप जलसे जुलूस ना करें, जबकि पीटीआई को या किसी और जमात को तो नहीं मना किया गया कि नहीं, आप जलसे जुलूस ना करें। पीपल्स पाकिस्तान पार्टी को तो फुली तौर पे इन्होंने थ्रेट्स दिए हुए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दहशतगर्दी में ज़रूर हिस्सा था, स्वात ऑपरेशन उन्होंने ख़त्म कराया, जी दहशतगर्द बिल्कुल, अवामी जराए के मुताबिक लोग यही कह रहे थे, जराए के मुताबिक जी तालिबान आगे इस्लामाबाद में आगे, यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म साहब ने मतलब यूसुफ दहशत रजा गिलानी साहब ने तो फेस किया, उनके फेस बेटे किया। को बाकायदा अगवा ठीक, कर लिया गया, उनकी कंपेन को बिल्कुल उन्होंने खत्म कर दिया गया, उनकी कंपेन को रोक दिया गया। तो फिर मतलब बात तो वहाँ पे आ गई ना कि 2008 तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में थी, 2008 के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में कहाँ नहीं, गई? जहाँ आप पे देखिए पंजाब को मेरी बात प्रेजेंट कर रही सुनिए, हैं। जहाँ पे हमारी गलतियाँ हैं हम उसको मान रहे हैं कि हमारी लीडरशिप ने पंजाब पे फोकस नहीं दिया, लेकिन अब आप ये भी तो देखिए कि पिछले दिनों में हमारे चेयरमैन साहब ने बहुत ज़्यादा, बल्कि चेयरमैन साहब ने क्या, हमारी मरकजी क्यादत जो है वो सारी, अब हम लोगों ने मेन फोकस ही जो है ना वो रखा हुआ है पंजाब पे, कि हम लोगों ने पंजाब को उसी पे लेके जाना है कि जब हमारी मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी, जब हमारे कायदे अवाम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहिब थे, उस टाइम हम लोग पंजाब में बहुत ज़्यादा मजबूत थे। अब हम अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की क्यादत में उसी तरह हम लोग पंजाब को दोबारा से उस स्टेज पर लेकर आएंगे, और इंशाल्लाह हम बहुत इत्मीनान है अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पे, और उनके साथ हम लोग खड़े हैं, उनके हम बाजू बनेंगे, और हमारे जितने नाराज़ कारकुन हैं हम उनको उनके पास जाएंगे। बल्कि हमारे चेयरमैन साहब ने भी कहा कि मैं पंजाब के हर ज़िले में भी जाऊंगा, और अभी आप देखें कि हमारी वर्कर्स कन्वेंशन स्टार्ट होने वाली हैं, हम लोग अपने जो हमारे बहुत सीनियर जियाले थे हम उनके घरों में भी जा रहे हैं उनको, और आपको बहुत चेंज नज़र आएगा, रिवाइवल जो है ना वो स्टार्ट हो चुका हुआ है, और 2020 जो है ना आप बहुत मज़े का आप देखेंगे कि इकतदार में जो है ना हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आने तो वाले हैं। मतलब आप भी पंजाब में 2020 खेलने के लिए मतलब हम लोग ओपोजिशन के बिल्कुल साथ, तैयार हैं, ओपोजिशन के साथ या अपने नाराज़ कारकुनों के साथ नाराज कारकुनों के साथ 2020 खेलेंगे? बिल्कुल तो वो तो पहले ही आपको मतलब हरा चुके हैं, नहीं हराएंगे, ये कैसे हो सकता है? नहीं है, हम भी आप देखिएगा आपको बहुत चेंज नजर आएगा, मतलब आप पुरअज़म है कि बिल्कुल पुरअज़म है हम। 2023 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैं दोबारा 2023 की से, बात नहीं कर रही, मैं आपको 2020 की बात कर रही हूँ। तो 2020 में तो कुछ भी नहीं है, इंशाल्लाह आप देखें, ट्वेंटी ट्वेंटी वेट में एंड तो सी।
2020 में तो बल्दियात के इलेक्शन होंगे या लोकल इलेक्शन होंगे, अभी लोकल इलेक्शन में ही है मेरे ख्याल से आपको रिजल्ट मिल जाएंगे, मतलब तो आ जाएगी पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद में जिंदा हो जाएगी जी बिल्कुल इंशाल्लाह। तो पंजाब में जो आपकी क्यादत है, पंजाब की क्यादत मेरे चेयरमैन ने आपको शायद नहीं पता, उन्होंने कहा कि रिशफलिंग होने वाली है, अभी बहुत से चेंज मैंने आपको बार बार रिपीट कर रही हूँ कि चेंज आने वाला है। चले जी, खुदा करे कि चेंज आए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोबारा से पूरे पाकिस्तान में जिंदा हो, बिलावल भुट्टो की क्यादत में 2023 में दोबारा हुकूमत आए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मतलब जो बीबी का ख्वाब था, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का ख्वाब था और इतने अरसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चलती आ रही है, खुदावन ताला उसको कायम और दायम रखे। और आपकी काविश हमारी दुआ है, पूरे पाकिस्तान की दुआ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन आपके साथ हैं तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दोबारा ज़रूर एक बार फिर 2023 में आने वाले वक्त में या बल्दियात या लोकल इलेक्शन में दोबारा मतलब वो लेके आएंगे। तो आपका बहुत शुक्रिया टाइम देने का, बहुत शुक्रिया जी। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।